इसीलिए उल्लू को एक साइलेंट किलर कहा जाता है। वेल, कुछ साइंटिस्टों ने एक एक्सपेरिमेंट को किया। उन्होंने एक फैल्कन, पिजन और एक आउल को कुछ सुपर सेंसिटिव माइक्रोफोन्स के ऊपर उड़ाकर देखा। वेल, सबसे पहले एक पिजन को उड़ाया जिसकी आवाज काफी तेज थी। उसके बाद एक फैल्कन को भी उड़ाया जिसकी आवाज भी काफी तेज थी। और लास्ट में जब एक आउल को उड़ाकर देखा गया तो उसकी आवाज इतनी साइलेंट थी कि उसे कैमरा भी रिकॉर्ड नहीं कर पाया। दरअसल आउल का शरीर छोटा और इसके पंख बड़े होते हैं, इसीलिए इनको ज्यादा पंख फड़फड़ाने की जरूरत ही नहीं होती और कब एक शिकारी इनका शिकार बन जाता है उसका पता ही नहीं चलता।